हेलो गाइस, वेलकम टू द व्लॉग। एंड चलते हैं, एक छोटा सा काम है, बताते हैं क्या है। ठीक है, लेट्स गो। मेला दिख रहा है यहाँ पे।
जैसे बैंगलोर वगैरह में हमारे पास अंडर पासेस है ना, ठीक है, देखते रहो, दिखाता हूँ हमारे पास क्या है। सो फाइनली हम आ चुके हैं जिस काम के लिए निकले थे घर से। क्या? और यहाँ हमारे साथ चीटिंग हो चुकी है। कुछ पॉइंट के मतलब वही ऑफ रोडिंग में कभी पंचर नहीं हुआ हमारे साथ, नहीं टायर। हाँ, ये पंचर नहीं हुआ कभी एक बार भी। इसी हालत में मैंने इसको बहुत गंदे रोड्स पे चलाया, मसूरी के भाई जो आउटर एरियाज में है रोड्स। देखते हैं ये कितना चलता है अपना टीवी। अच्छा, ये हैवी ड्यूटी है। जो वेट है ना, वेट टायर का, ये बहुत लाइट है। अगर आप ये नया भी लेंगे तो उसके मुकाबले काफ़ी लाइट है ये वाला टायर। अच्छा, वो हैवी टायर है। हाँ वही कंपाउंड की बात होगी ना। अच्छी फाइनली टायर तो अपना लग गया है, कंप्लीट परफेक्ट। देखते हैं। चेक कराना वो बंद कर दे। दिस इज लुकिंग बार। अरे कौन सा तरीका ही तो है, क्या है वो बात तो है खैर। टेस्टिंग के लिए डालते हम तो, टेस्ट हो जाएगा, पता लग जाएगा। नहीं 32 है। उसमें देखना पीछे स्टिकर लगा होगा। इसमें मैंने 32 है। 32 है ना? 32 और आगे 29। तो क्या लगता है तेरे को M5 के बाद तेरा क्या ही मज़ा आएगा तेरे को? बट M5 बेकार है, बिल्कुल कचरा टायर है। M5 ये देखिए, देख कितनी जल्दी M5 हमारे मसूरी के लिए बना नहीं है टायर, अब यार वो बात सही है क्योंकि यहाँ पे क्यों कर रहा तू? अनइवन रोड है। क्यों कर रहा है? इस वजह से भाई अभी भी बहुत बचाओ। ये हालत देखो इसकी कैसी हो रही है। हाँ यार इतना ये एक्सपेक्टेड नहीं था वैसे। और 10,000 का टायर और 5,000 रुपये खत्म। 5,000 किलोमीटर 6,600। 6,600 किलोमीटर। सोचिए 10,000 का टायर है पीछे का खाली, 6,000 किलोमीटर पे डन। अपना हमारा था ना वो स्टॉक चला 24-25,000 किलोमीटर भाई। सिर्फ बीच से घिसा था वो। मैंने कहा मेरे से पहले टायर खोल दिया। पहले तुझे खोलना था। अरे कॉमेडी कर रहा तुम। मैंने कहा अब पहुँचता, मेरे को लगा कि यार मैं पता क्या सोच रहा था कि कपाल खोल। बीच में तू फ़ोन करेगा मुझे और मैं फ़ोन नहीं उठाऊंगा तो तुझे लगेगा ये नहीं आ रहा। यार कितना गंजा लग रहा है। ये बचपन की यादें ताज़ा कर देगा नासिर भाई। चेन स्प्रॉकेट ठीक है इसका? वो तेरा पहना नहीं होना चाहिए, बस सामने से अगर पॉइंटेड हो रहा ना तो ख़राब होता है वो। अभी तो गाड़ी नहीं है यार, ये 80 साल मिला के बुमा बुम लग रहा है। टायर। दिखने में तो ऐसा लग रहा है। ये शॉप के ओनर हैं एंड ही इज़ प्रमोटिंग हिज टायर, यू नो कि मेरे चले M5 छोड़ के भाई TVS के टायर को कह रहा है कि इट्स गुड। भाई हर चीज़ का एक्सपीरियंस होना चाहिए। नहीं एक्सपीरियंस ज़रूरी है, बट 3,000 रुपये के टायर के चक्कर में 3 लाख की गाड़ी लिटाना अच्छी बात नहीं है। क्या बोलता है नबील? अभी तो टेस्ट ही नहीं हुआ है, टेस्ट होगा तब पता लगेगा। ये हम टेस्टिंग के लिए लगा रहे हैं इस टायर को, अच्छा TVS का। गुड। पता लगेगा ना फिर कैसा है इसकी क्वालिटी।
ना फाइनली मगर टायर ना लग वो चुका वाला है, भी अच्छा है काफी ना, उसकी ग्रिप काफी अच्छी है। बहुत तगड़ा टायर। अबे अर्पित अभी हम कैसा है ना, पूरा लीन करते हुए आता हूँ मैं भट्टे से। भाई इसे क्यों रिस्क में डाल रहा? नहीं उसे आता था ना बचपन से रिस्क में है ही, उसे नहीं डाल रहा बेचारे को। वो लगा देता है। यार, ब्लॉगर पे ट्रस्ट करते हैं लोग। तो टेस्ट करेंगे इसके बाद। तो फाइनली वी हैव गॉट आवर टायर ऑन ट्रैक। तो अपन मेन प्रोग्राम अब क्लीन करने वाला है चेन। एक सारा कचरा तो यहीं फंसता है। जंग लग रहा है क्या हो रहा है इसमें? जंग है जंग। जैसे कि आप देख सकते हैं हम यहाँ चेन क्लीन कर रहे हैं और ये पुरानी चेन की हालत है। सो चेन कितने किलोमीटर चली है तेरी अभी गाड़ी? वही दिखाते हैं कि चेंज पॉकेट में कितना कचरा आता है ड्यूक में। वही ड्यूक में आप देख सकते हैं ये इतना कचरा जमा कर लेता है। दिस इज़ ऑल स्प्रे दैट वी डू। चालू है। Guys, so this is your TVS Pro Torque Sport HR, correct? And this is your 150/60. So this was installed on your Duke 390. And इसमें अपने पास पहले कौन सा था? मिचलिन M5 मिचलिन M5 राइट? Sportec। तो हमने यूज़ किया था 6600 किलोमीटर्स करेक्ट। एंड उसके बाद ये इंस्टॉल किया एंड आई थिंक इट इज़ ऑन दी हेवियर साइड। सो लेट्स मूव टू द ओनर एंड टेक हिज रिव्यू हाउ ही हैज़ एक्सपीरियंस्ड दिस टायर। सो लेट्स गो। ओके, हेलो सर। हेलो। सो जस्ट आई थिंक 300 किलोमीटर्स चल चुके हैं बाइक इंस्टॉलेशन के बाद। जब M5 चेंज करवाया था तो 6600 किलोमीटर्स चली थी। ओके। तो उसके बाद से अब तक 300 किलोमीटर मैं चला चुका हूँ एंड आई एम नॉट फीलिंग एनी प्रॉब्लम विद दिस टायर। दिस इज़ द बेस्ट टायर आई वुड से। लाइक इट्स नॉट दैट एक्सपेंसिव, so definitely we can like opt for this tire. The only problem I faced is I'll put a question on that कि the mileage has M5 costs around 9,000 to 10,000 rupees, correct? And इसका प्राइस उसका nearly half है। it's like 3,000 something, 3,500, almost 4,000 का approx. almost 4,000, but I would say like the grip, the cornering confidence it gives, it's fabulous. The only thing that I noticed, the mileage has been dropped, like compared to the Sportec M5 tire. The weight of this tire is a little bit on a higher side. Okay. Rest, I don't think there is any problem. Bike engine is going into certain extent of like pressure just because of the weight of the tire, right? Yeah, it's not that heavy, but Still, yes. M5 is quite on the lighter side, right? Yes, I showed like definitely. I think you have posted initially on the same video that we were able to like twist it the was tire very soft, very easily. Yeah. Like it was so smooth and Very soft. very soft. So the compound of this tire is very hard compared Yeah, to. so because of that it is heavy, I guess, and might be it could give you a more mileage. I mean,
the running life of the tire. Yes, yes. Correct. So we'll see how much it goes, but what the owner has a review is like the tire has given him the confidence for cornering and all. So being a cheaper or the less priced tire, it has a good review. So if you want to try, so you can try the TVS Euro Grip, right? Yes. It's a Euro Grip Pro Torque Pro Torque Sport HR, correct? Yeah. So definitely try this on your Duke because it's a 150 segment tire. So guys, I'll show you कि ड्यूक पे ये टायर इंस्टॉल होने के बाद TVS Euro Grip Pro Torque M Sport MH, राइट, वो कैसा दिखता है. तो चलो, वाइड वो उतना ही है, 150 सेक्शन का ही है, बट हम लोग ये टेस्ट कर रहे थे यार कि इट इज़ हाफ ऑफ द प्राइस ऑफ मिचलिन M5. हाफ ऑफ द प्राइस क्या, उससे भी कम है, बिलो 4000. एंड मिचलिन जो M5 था दैट वाज अप्रॉक्सीमेटली 10,000 रियर टायर. तो दिखने में उतना ही है, भाई कह रहा था थोड़ा सा हैवी है. एंड बाकी ग्रिप में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लीनिंग वगैरह में कोई प्रॉब्लम नहीं है. तो अच्छा है फिर तो टायर.